Good morning students. Myself Prasanti Das, your class teacher, and welcome to our ज्ञान ज्योति ऑनलाइन क्लासेस for class LKG. ओके बच्चों, तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इंग्लिश पढ़ेंगे, है ना? आज हम कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेंगे? आज हम इंग्लिश पढ़ेंगे। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा? पहले आप अपना बुक्स निकाल लो। कौन सा बुक्स निकालेंगे? जीनिया प्री प्राइमर, है ना? कौन सा बुक्स है आपका? देखो तो जीनिया प्री प्राइमर, ओके। और उसके साथ आपको क्या करना है? उसके साथ आप अपना बुक्स तो निकाल लिए हो, कॉपी और पेंसिल भी निकालना है, ठीक है? क्या निकालेंगे आप? कॉपी और पेंसिल, ठीक है? तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 4, है ना? आज हम क्या पढ़ेंगे? चैप्टर नंबर 4 का साउंड्स ऑफ ए। क्या पढ़ेंगे हम? साउंड्स ऑफ ए, ठीक है? कल तो हम पढ़े थे भावेल्स क्या है, कॉन्सोनेंट्स क्या है, ठीक है? तो भावेल्स का क्या क्या है? भावेल्स क्या क्या है बताओ तो? हाँ, भावेल्स होता है आपका ए, ई, आई, ओ, यू, है ना? तो वो क्या करता है? हमारा जो कॉन्सोनेंट्स है, कॉन्सोनेंट्स क्या क्या है? जैसे कि बी है, सी है, डी है ना? उसी तरह से वो 5 लेटर को छोड़ने के बाद जितने वो 21 लेटर्स बचते हैं उसको क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं बच्चों उसको? उसको बोलते हैं कॉन्सोनेंट, है ना? वो कॉन्सोनेंट क्या करता है? जितने भी आपके जो भावेल्स हैं वो एक एक ठो कॉन्सोनेंट में लग के वो एक एक ठो वर्ड्स बनते हैं, है ना? तो आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड्स ऑफ ए। तो साउंड्स ऑफ ए में हम लोग क्या पढ़ेंगे? आपका पेज नंबर निकाल लो। कितना है देखो तो? आपका पेज नंबर है 15, है ना? कितना है? पेज नंबर 15। क्या पढ़ेंगे? चैप्टर नंबर 4 का साउंड्स ऑफ ए, है ना? क्या पढ़ेंगे? चैप्टर नंबर 4 का साउंड्स ऑफ ए, ठीक है? तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? पहले आपको बोलना है, उसके बाद आपको अपना कॉपी में ये जितना भी साउंड्स दिया गया है अपना बुक्स में उसको पढ़ के हमको बोल बोल के उसको लिखना है ना? हम उसको बोल बोल के लिखेंगे, मतलब उसका जो उच्चारण है, उसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो कैसे हो रहा है बोल के हम लोग को पता चलेगा, है ना? तो हम लोग क्या पढ़ेंगे आज? साउंड्स ऑफ ए, ठीक है? हम लोग क्या पढ़ेंगे आज? साउंड्स ऑफ ए। तो पहले क्या है आपका देखो तो ए टी का साउंड कैसे होता है? ए टी मतलब एट, है ना? एट का स्पेलिंग कैसे होता है? मतलब स्पेलिंग है एट का जो सब साउंड कैसे होता है? जैसे ये मैंने क्या है आपका देखो बुक्स में मेरे साथ साथ लिखो बी ए टी, बैट, है ना? क्या होगा? मेरे साथ लिखो और बोलो भी बी ए टी, बैट, है ना? फिर क्या है देखो नीचे में सी ए टी, कैट, है ना? क्या है आपका देखो स्पेलिंग सी ए टी, कैट, है ना? कैसे होता है? यहाँ पर आपका ए का जो साउंड है ना वो हो रहा है। तो यहाँ पर कौन कौन से 2 साउंड हो रहा है? ए और टी को मिलाकर ये साउंड हो रहा है, जैसे कि बी ए टी बैट, है ना? बी ए टी बैट, सी ए टी कैट, है ना? बी ए टी बैट, सी ए टी कैट। उसके बाद क्या है? उसके बाद आपका एम ए टी मैट, है ना? क्या है आपका? एम, देखो एम ए टी मैट, है ना? फिर से बोलो एम ए टी
हैट, RAT रैट, है ना। उसके बाद क्या है एन साउंड्स में FN फैन, MAN मैन, PAN पैन, RAN रैन, PAN फैन, ठीक है। उसके बाद क्या पढ़े AD साउंड्स में DAD डैड, MAD मैड, LAD लैड, SAD सैड, PAD पैड, ठीक है। उसके बाद क्या है देखो, उसके बाद आपका M साउंड, ओके ठीक है बच्चों। तो उसके बाद देखो यहाँ पर आपका है M साउंड, AM साउंड, ओके। कौन सा साउंड है यहाँ पर आपका अभी M साउंड, जैसे कि आपका कौन कौन सा यहाँ पर D A M डैम, ठीक है, D A M डैम, ओके। उसके बाद क्या है M A M मैम, ओके, जैसे कि D A M, यहाँ पर M का जो साउंड है वो हो रहा है ना। उसके बाद क्या है M A M मैम, है ना, M A M मम, ठीक है। उसके बाद क्या है R A M राम, है ना, R A M राम, ठीक है। उसके बाद क्या है J A N जाम, है ना, जब तक जैम खाते हैं ना उसको बोलते हैं, ठीक है। H A M हाँ, ठीक है। यहाँ पर आपका A M का जो साउंड है वो हो रहा है। उसके बाद क्या है AG साउंड, AG साउंड, ठीक है। देखो अपना अपना बुक्स में देखो यहाँ पर लिखा गया आपका 5 टाइप्स ऑफ साउंड्स है, जिसमें है आपका 80 साउंड, है ना, एट साउंड, एन साउंड, 80 साउंड, एन साउंड देन AG साउंड, ठीक है। जैसे कि आपका है पहले B A G बैग, है ना, B A G बैग, T A G टैग, ठीक है, R A G रेड, S A G सेट, N A G नेक, तो ये हो गया आपका AG साउंड, ओके। ये आपका हो गया AG साउंड। तो यहाँ पर देखो बुक्स में आपको लिखा गया है, आप लोग इसको देखकर भी यहाँ पर पढ़ सकते हैं, है ना, और कॉपी में भी इसको 2 टाइम्स लिखना है, ठीक है। जैसे कि आपका 80 साउंड्स क्या है BAT बैट, है ना, आपका 80 साउंड्स क्या है, एट का जो साउंड है कैसे हो रहा है BAT बैट, CAT कैट, MAT मैट, HAT हैट, RAT रेड, है ना। उसके बाद क्या आपका N साउंड, FAN फैन, MAN मैन, PAN पैन, RAN रैन, VAN फैन, ठीक है। उसके बाद AD साउंड, DAD डैड, MAD मैड, LAD लैड, SAD सेट, PAD पैड। उसके बाद क्या है M साउंड, DAM डैम, MAM मम, ठीक है, RAM राम, GAM जाम, HAM हम, ठीक है। उसके बाद क्या है AG साउंड, BAG बैग, TAG टैग, RAG रैग, SAG सैग, NAG नेक। तो ये हो गया आपका किस तरह से हम लोग ए साउंड का मतलब इसका जो प्रोनाउंसिएशन है उसका जो उच्चारण है वो हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद देखो पेज नंबर 16, पेज नंबर 16 कितना नंबर निकालना है आपको, पेज नंबर 16 निकालो। यहाँ पर देखो क्या बोला गया है कि और भी बहुत सारे हमारे जो वर्ड्स हैं वो हम लोग पढ़ सकते हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे दिया गया है, मेरे साथ साथ लिखो और पढ़ो भी, ठीक है, बोलो मेरे साथ। आप जितना बोलोगे जितना लिखोगे उतना ही आपका जो इंग्लिश का जो प्रोनाउंसिएशन है वो ठीक तरीके से हो पाएगा, ठीक है। लिखने के साथ साथ उसका पढ़ना भी जरूरी है, ओके। तो अपना अपना कॉपी निकाल लिए हो, है ना, तो उसको लिखने के बाद इसको फिर लिखना है। कैसे लिखना है देखो C प्लस A प्लस P इक्वल टू क्या होगा CAP कैप, क्या लिखेंगे CAP
पी इक्वल टू टैप, है ना। उसके बाद क्या है, एल प्लस ए प्लस पी इक्वल टू लैप, एल ए पी लैप, है ना। इस तरह से यहाँ पर मतलब जो वर्ड्स है उसको किस तरह से लिखा जाता है उसको वो समझाया है। मतलब जैसे कि आपका सी है, इसके बाद प्लस ए प्लस पी इक्वल टू कैप, सी ए पी कैप। इसके बाद क्या है आपका टी ए पी टैप, है ना, एल ए पी लैप। तो यहाँ पर देखो तीनों चीजों में ए पी जो है वो क्या है, समान ए पी इक्वल है ना, ए पी का साउंड हो रहा है। उसके बाद क्या है देखो डी प्लस ए प्लस वाई, क्या लिखेंगे बताओ तो, डी ए वाई डे, क्या बोलते हैं इसको, डी प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू डे, है ना। तो यहाँ पर ए वाई का जो साउंड है वो हो रहा है ना। किसका साउंड हो रहा है, ए वाई का साउंड हो रहा है। इसके बाद क्या लिखा है देखो एच ए, है ना, एच प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू हाई, है ना, एच ए वाई हाई, यहाँ पर भी ए वाई का साउंड हो रहा है। उसके बाद क्या है एच प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू से, एस ए वाई से। तो ये भी मतलब जैसे कि आपका एड साउंड्स, एम साउंड्स, एन साउंड्स, एजी साउंड्स, एड साउंड्स होता है, उसी तरह से आपका ये भी एपी साउंड होगा, ए वाई साउंड, ठीक है। तो हम लोग क्या किए यहाँ पर, मतलब आपका जो लेटर को अलग अलग कर दिए हैं, है ना, अलग अलग करके उसको प्लस के सहारे जोड़कर उसको वर्ड्स बनाए हैं, जिससे कि उसका साउंड जो है कौन सा साउंड निकल रहा है यहाँ पर आपका एपी साउंड निकल रहा है। जैसे कि सी प्लस ए प्लस पी इक्वल टू क्या लिखे हम लोग कैप, सी ए पी कैप, है ना, टी प्लस ए प्लस पी इक्वल टू टैप, है ना। यहाँ पर कौन सा उच्चारण हो रहा है, एपी का साउंड हो रहा है। उसी तरह से देखो यहाँ पर डी प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू डे, है ना। फिर से पढ़ रही हूँ, फिर से बोलो मेरे साथ साथ, ये कौन सा लेटर है, डी प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू डे, है ना। जैसे ही एच प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू हाई, है ना, एच प्लस ए प्लस वाई इक्वल टू से। तो उसी तरह से और भी दिया गया है, देखो वहां पर सी प्लस ए प्लस आर इक्वल टू क्या होगा बच्चों, सी ए आर कार, क्या होगा सी ए आर कार। उसके बाद क्या है बी प्लस ए प्लस आर इक्वल टू बार, है ना, बी ए आर बार। उसके तरफ क्या है जे प्लस ए प्लस आर इक्वल टू होता है आपका जार, जे ए आर जार, है ना। उसके बाद एस प्लस ए प्लस डब्ल्यू इक्वल टू सॉ, ए डब्ल्यू, यहाँ पर ए आर का साउंड हो रहा है, तो यहाँ पर ए और डब्ल्यू का साउंड हो रहा है सॉ, है ना, पी प्लस ए प्लस डब्ल्यू इक्वल टू पी ए डब्ल्यू पॉप, है ना। उसके बाद क्या है आर प्लस ए प्लस डब्ल्यू इक्वल टू रॉक, है ना, आर ए डब्ल्यू, यहाँ पर आपका ए डब्ल्यू का जो साउंड है वो हो रहा है ना। इसी तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है ना लिखा गया है, इसको भी सी
पी कैप, जैसे कि आपका कैप का C प्लस A प्लस P किया गया है, यहाँ पर AP का साउंड हो रहा है ना। इसी तरह से आपका देखो यहाँ पर नीचे क्या है, ये तीन टोकन किया गया है, TAP टैप, LAP लैप, है ना। किस तरह से लिखा गया है देखो, यहाँ पर किसका साउंड हो रहा है, AP का साउंड हो रहा है। इसके बाद क्या है, D प्लस A प्लस Y इक्वल टू डे, है ना। यहाँ पर AY का साउंड हो रहा है, यहाँ पर AR का साउंड है, कैसे C प्लस A प्लस R इक्वल टू कार, B प्लस A प्लस R इक्वल टू बार। इस तरह से यहाँ पर क्या है, C प्लस A डब्ल्यू इक्वल टू सौ, P प्लस A डब्ल्यू इक्वल टू प, है ना। R प्लस A प्लस डब्ल्यू इक्वल टू र। तो ये हो गया आपका मतलब वेरियस टाइप ऑफ साउंड ऑफ ए। जैसे कि आपके पहले पेज में कौन कौन सा साउंड दिया है, AT साउंड है, AD साउंड है ना, M साउंड, IND साउंड है, N साउंड है। इस तरह से हम लोग ए के सहारे और भी आपका जो है F में साउंड होगा, AY साउंड, AR साउंड एंड AW, है ना, तो होता है आपका साउंड। उसके बाद देखो यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है, देखो तो बच्चों, है ना, यहाँ पर कितना अच्छा एक पॉइंट दिया गया है। मेरे साथ साथ तुम लोग भी पढ़ो। ए कैट इज फैट, है ना, मेरे साथ साथ बोलो, ए कैट इज फैट, ए रैट इज सैड, है ना, ए रैट इज सैड, he sees the cat, he sees the cat, she comes to the mat, है ना, she comes to the mat to catch the rat, to catch the rat, and the rat ran away, है ना। फिर से बोलो, and the rat ran away। तो यहाँ आप लोग क्या करोगे, इसको फिर से पढ़ना है मेरे साथ, ठीक है। यहाँ पर देखो AT का साउंड शोर है, एट का, CAT कैट, FAT फैट, RAT रैट, यहाँ पर AD का SAT सेट, है ना। यहाँ पर आपका बहुत तरह से A का साउंड हो रहा है ना, जैसे कि AY का एवे, है ना, AW AY। यहाँ पर आपका जो साउंड है उसको वो एक तो छोटा सा पोएम में कन्वर्ट किया गया है, या फिर उसको बताया गया है कि किस तरह से हम लोग ए का साउंड मतलब बोल सकते हैं, उसको लिख सकते हैं, ठीक है। मेरे साथ एक बार फिर से बोलो, ए कैट इज फैट, ए कैट इज फैट, ए रैट इज सैड, है ना, ए रैट इज सैड, he sees, SEES sees, THE the cat, he sees the cat, SHEC comes, comes, TO2 THE the MAT mat, she comes to the mat, TO2 CATCH catch, catch, THE the RAT rat, to catch the rat, AND THE the, and the RAT RAN ran, okay, AWAY away, and the rat ran away, ठीक है। इसको आप क्या करोगे, इसको भी आप अपना कॉपी में भी लिख सकते हो, ठीक है। इसको अपने जो मम्मी हो या फिर अपने पापा हो या फिर आपके कोई मतलब कोई अपने बहन हो या फिर आपके कोई ब्रदर हो, तो आप तो क्या बोलोगे, थोड़ा इसको और से आपको अच्छे तरीके से पढ़ा देंगे, ठीक है। नहीं तो आप एक एक वर्ड्स को देख कर उसका स्पेलिंग कर करके आप लोग उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। अभी देखो आपका पेज नंबर 17, है ना, क्या करना है आपको, पेज नंबर 17 का जो प्रैक्टिस टाइम है उसको हम करेंगे, ठीक है। इसको आप अपना कॉपी में करना है, मैं जैसे जैसे दिखा रही हूँ आप ये अपना कॉपी में भी कर सकते हो और बुक्स में भी कर सकते हो, है ना। बुक्स में भी करना है और कॉपी में भी करना है। यहाँ पर क्या बोला है देखो तो पहले, रीड एंड
सर्किल द सेम साउंड वर्ड्स इन विच इच रो। यहाँ पर मतलब 1 2 3 4 वर्ड्स दिया गया है, जोन सा वर्ड का सेम साउंड आएगा, ठीक है, सेम साउंड आएगा, उसको हम क्या करना है, वो दोनों को हमको सर्किल करना है। किस तरह से करना है देखो इसका, ठीक है, क्या बोला है, रीड एंड इन सर्किल, ओके, इन सर्किल the same sound words in each row, ओके। इससे पहले क्या दिया है, BAT बैट, उसके बाद क्या है, BAD बैट, CAT कैट, RAM राम। तो कौन कौन सा आपको सेम साउंड लग रहा है, कौन कौन सा साउंड सेम बोलो तो, जैसे कि BAT बैट है ना, BAD बैट, CAT कैट, RAM राम। तो कौन कौन सा सेम लग रहा है आपको, यहाँ पर देखो लास्ट में 80 है, यहाँ पर भी आपका जैसे कि BAT बैट आपको सर्किल करना है और CAT कैट में आपको सर्किल करना है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है कैसे करना है, रीड एंड इन सर्किल द सेम साउंड वर्ड्स इन ईच रो। जहां जहां पर आपको सेम साउंड आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर BAT बैट, CAT कैट, तो दोनों का सेम साउंड हो रहा है, इसलिए हम क्या किया, उसको सर्किल में कर दिए, ठीक है। जरा सेकंड में क्या आता है देखो, BAT बैट, HAT है, MAD मैट, क्या है, JAM जाम। तो यहाँ पर कौन कौन सा सेम साउंड है देखो तो, BAD बैट और MAD मैट, ओके, ठीक है। उसके बाद क्या है, FAN फैन, MAN मैन, और क्या है, HAM हाँ, TAG टैग, टैग। तो कौन कौन सा सेम साउंड लग रहा है आपको, FAN फैन और MAN मैन, ओके। तो ये हो गया आपका सेम साउंड फॉर द वर्ड्स, ओके। और आपको क्या होगा देखो, NAG नेम, SAG सैग, ओके, और क्या है यहाँ पर, HAT हेड, तो यहाँ पर ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर देखो आपका तो हो गया बैट, बैट है ना, BAD बैट, BAD बैट, CAT कैट, RM राम। यहाँ पर एड और एड का सेम साउंड हो रहा है, यहाँ पर BAD बैट, HAT हेड, MAD मैट, JAM जाम। तो यहाँ पर आपका BAD बैट का और MAD बैट का दोनों में मैं सर्किल की हूँ, है ना, क्योंकि उसके जो एंड में AD का है, यहाँ पर AT का साउंड हो रहा है, यहाँ पर FAN फैन, MAN मैन, HAM हाँ, TAG टैग, है ना। तो यहाँ पर A और M का सेम साउंड हो रहा है। नीचे देखो क्या लिखा गया है आपका, NAG नेम, है ना, यहाँ पर आपका AG का साउंड हो रहा है, इसलिए इसको हम सर्किल कर रहे हैं, ओके। उसके बाद क्या है, SAG सैग, है ना, SAG सैग। तो यहाँ पर मैं राउंड कर रही हूँ। उसके बाद क्या है, HAT हेड, है ना, तो हेड तो नहीं होगा। उसके बाद क्या है, RAG रेड, यहाँ पर मैं सर्किल कर रही हूँ। तो ये हो गया आपका पहला एक्सरसाइज, ओके। उसके बाद देखो सेकंड में क्या बोला है, मैं आपको ये पिक्चर दिखा रही हूँ, आपका बुक्स में देखो, ओके। मैच द पिक्चर्स विद द करेक्ट वर्ड्स। यहाँ पर पिक्चर दिया गया है, यहाँ पर आपका वर्ड्स दिया गया है, जहाँ पर जो चीज़ है उसको लेके हमको ये लाइन खींचते उसको मिलाना है, ठीक है। तो ये देखो बच्चा कैसा दिख रहा है,
कैसे दिख रहा है बेटा? सैड है ना। सैड बोलने से क्या, दुखी है थोड़ा, वो उसका जो मन है वो उदास है। तो यहाँ पर सैड कहाँ पर लिखा गया है? JAM जाम, जाम होगा नहीं। MAT मैट, मैट होगा नहीं। PAN पेन, पेन होगा नहीं। ना पेन नहीं होगा। SAD सेट। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, ये बच्चे का जो है ऊपर से लेके हम लोग यहाँ पर लाइन खींचेंगे, है ना। कहाँ से कहाँ तक लेंगे इसको, ये बच्चे को लेके SAD सेट तक करेंगे। ओके बच्चों, मैं आपको क्या करूँगी, पेंसिल के सहारे मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये बच्चा जो है वो सैड है ना, इसलिए SAD सेट पर ये लाइन आएगा। ओके, देखो मैं बता रही हूँ आपको, ये हो गया आपका SAD सेट। ये क्या, इसको क्या बोलते हैं? PAN पेन, है ना। इसको क्या बोलते हैं? पेन। तो इसको आपको पेंसिल के सहारे इसको मैच करना है। ओके, इसको क्या बोलते हैं? MAT मैट, है ना। MAT मैट। तो ये वाला यहाँ पर जाएगा। ओके, ये वाला यहाँ पर जाएगा। उसके बाद JAM जाम, ठीक है। ये वाला हो गया आपका जाम। ओके, मैं फिर से दिखा रही हूँ आपको, फिर से करना पड़ेगा। जो बच्चा जो है वो क्या है? सैड है ना। तो यहाँ पर SAD सैड में जाएगा, ये PAN पेन में जाएगा, ये MAT मैट हो जाएगा, ये JAM जैम हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका आज का साउंड्स ऑफ ए। ओके, तो हम लोग आज क्या क्या सीखे? हम लोग आज थोड़ा सा मैं आपको फिर से बता दे रही हूँ कि साउंड्स ऑफ ए में आपका एड साउंड्स है, एन साउंड है, एड साउंड है, एम साउंड है और एजी का साउंड है ना। जैसे कि हम लोग BAT बैट, CAT कैट, MAT मैट, HAT हैट, RAT रेड, है ना। FAN फैन, MAN मैन, PAN पेन, RAN रैन, VAN वैन, DAD डैड, MAD मैड, LAD लैड, SAD सैड, PAD पैड। उसके बाद एम साउंड में DAM डैम, MAM माम, RAM राम, JAM जाम, HAM हाम, ठीक है। AG साउंड में BAG बैग, TAG टैग, RAG रैग, SAG सैग, NAG नेक। तो ये हो गया आपका इसका ए का साउंड। उसके साथ साथ और भी ए का साउंड है, जिसमें क्या आपका क्या क्या है? CAP कैप, TAP टैप, LAP लैप। यहाँ पर AP का साउंड हो रहा है ना। उसके बाद क्या है? DAY डे, है ना। कैसे लिखा गया है डे को? देखो D + A + Y = डे, है ना। उसे ही H + A + Y = हाई, S + A + Y = से। इस तरह से यहाँ पर क्या किया गया है? ए साउंड का लाउडली यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से हम लोग लिखते हैं, कैसे पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका CAR कार, BAR बार, JAR जार, SAW सो, PAW पो, RAW र। यहाँ पर छोटा सा राइम्स दिया गया था, मैं आपको पढ़ाई थी ना। आपको भी इसको इसी तरह से पढ़ना है। CAT कैट, है ना। एक एक वर्ड्स को ध्यान लगाकर देखना है, उसको पढ़ना है, ठीक है। CAT कैट, IS इज, FAT फैट, a cat is fat, okay। RAT रेड, ओके बच्चों। तो इसको आपको एक एक वर्ड्स को देखते हुए उसको स्पेलिंग करते हुए आपको पढ़ना है, ठीक है। उसके साथ में आपको आज आपका जो स्किल बुक है, ठीक है, आपका जो स्किल बुक है उसको निकालो, ये वाला माई स्किल बुक अल्फ़ाबेट स्मॉल। हम लोग कौन कौन सा लेटर सीखने के लिए आपको दिए थे? ए बी और CD शायद, है ना। ए बी का कंप्लीट हो गया था। आज आपको C, है ना, पेज नंबर 15, 16, 17 और 18 को लिखना है, ठीक है। ये चारों पन्ने को फिर से आपको लिखना है, पेज नंबर 15, 16, ओके, 17 और 18, ओके। इसको आपको लिखना है, ओके बच्चों। तो आपका आज का पढ़ाई हो गया। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।